क्या तुमने सोचा कुछ लोग सोते वक्त खर्राटे क्यों लेते हैं? देखो, नॉर्मली जब हम सांस लेते हैं तो हवा हमारे नाक या मुंह से होते हुए गले तक जाती है और विंड पाइप से होते हुए छाती तक जाती है। तो देखो, जब हम जगे होते हैं तो हमारे शरीर का हर एक मसल अच्छे से काम कर रहा होता है, कोई भी रिलैक्स कंडीशन में नहीं होता है। पर जब हम सोते हैं तब हमारे शरीर का हर एक मसल रिलैक्स हो जाता है, मतलब गले के भी मसल से रिलैक्स होंगे। इसकी वजह से जहाँ से हवा जाती है वह थोड़ी सिकुड़ जाएगी। अब होगा ये, जब हवा अंदर आएगी तो जगह कम होने की वजह से यहाँ प्रेशर बनाएगी और प्रेशर की वजह से ये रिलैक्स मसल दुड़ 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 वाइब्रेट होने लगेगी और बस जनरेटर चालू।